अध्यक्ष महोदय, मैं 1986 में इस सदन का सदस्य बना था। अरे ठहर जाओ भाई, हमें सब याद है। मैं सर एक जिस वक्त देश की आजादी हुई, जब सारा देश खुशी से नाच रहा था, गा रहा था, आनंद कर रहा था, उस वक्त मेरे पूर्वज विस्थापित हो रहे थे और मेरे दादा दादी, मेरे पिताजी, मेरी माँ, मेरे चाचा चाची, सारा परिवार सियालकोट से पैदल दिल्ली पहुंचा था और दिल्ली से अंततः हमारे पिताजी एक कार्बन स्पेशलिस्ट थे, अंततः हम बंगाल में जा बसे जहां पर मेरा जन्म हुआ था। मैं एक मध्यवित्त परिवार से आता हूं और अभी भी मध्यवित्त परिवार का जीवन यापन करता हूं। मैंने अपने छात्र जीवन में छात्र आंदोलन शुरू किया, प्रिय रंजन दास मुंशी के नेतृत्व में छात्र परिषद ज्वाइन किया। छात्र परिषद ज्वाइन करने के बाद मैं नेशनल स्टूडेंट यूनियन ऑफ इंडिया का नेशनल काउंसिल का मेंबर बना। आज NSUI का जो कॉन्स्टिट्यूशन है, उस कॉन्स्टिट्यूशन ड्राफ्टिंग कमेटी का चेयरमैन था मैं और केरल में KSU की कॉन्फ्रेंस में हमने उस कॉन्स्टिट्यूशन को अपनाया और जो झंडा है कॉन्स्टिट्यूशन NSUI का, वो मेरे द्वारा बनाया गया, जिसमें KSU का रंग और छात्र परिषद के स्लोगन जुड़े हुए हैं। मेरे इस जीवन से बंगाल में मैं नक्सलवाद के खिलाफ, मार्क्सवाद के खिलाफ लड़ता रहा और शायद वहीं रह जाता तो मर जाता, कहीं मेरी शहीद बेदी बनी होती या जेल में सड़ जाता, पर मैं वहां से बिहार आ गया और बिहार ट्रांसलेशन जस्ट वन मिनट नो ट्रांसलेशन मैं बिहार आ गया और अंततः मैंने कई प्लेटफॉर्म इंदिरा जी के साथ शेयर किए थे। एज ए स्टूडेंट लीडर, बाय नेम पहचानती थी मुझे, अंततः उन्होंने परिचय कराया। इंदिरा जी न्यू मी बाय नेम, शी इंट्रोड्यूस मी टू राजीव जी, आई केम क्लोजर टू राजीव जी एंड राजीव जी ब्रॉट मी टू दिस हाउस फर्स्ट टाइम इन 1986। आई स्टार्टेड लुकिंग, आई वॉज नॉट ए कंप्यूटर लिटरेट पर्सन but he was, and he was eager to know more information, and there were no internet, nothing. I started working on his behalf on computer. I learned computer at that age, and then I started collecting data of the congressmen and congress workers, and I created a data bank for the Congress party. Sir, the second term I got with the blessing of Honorable Narasimha Rao ji, of course the blessing of Sonia ji also, and Sonia ji and Narasimha Rao brought me again in 1992, and till 1998 I was here as a member, and during that period I became the member of the council, and I became the minister looking after the urban development ministry and parliamentary affairs. Sir, after that, due to some misunderstanding and some Kargil war and the Sikh riot victims, they were not getting relief or the compensation or the rehabilitation program was not working well. So there was a confusion, conflicting and misunderstanding, and ultimately I left Congress party and joined BJP. I became member of BJP with the blessing of Atalji,
and Advani ji. Of course, Kushabhav Thackeray, the great pillar of BJP, at that time he was the president, he called me and I joined the BJP. And when I came here, during my tenure as a Congress member, sir, I worked under S.B. Chavanji, who was the leader of the House. I worked under P. Shiv Shankar, who was the leader of the opposition. And I worked under Dr. Manmohan Singh ji, who was also a leader of the opposition at that time. And I worked under them. And after that, in 2000, I worked under Jaswant Singh ji, Sushma ji. And then since 2009, I'm working under Arun ji. So it's a long time. And I've seen many things, many ups and downs. I've seen Rajiv ji as Prime Minister. I've seen Vishwanath Pratap Singh as Prime Minister. I've seen Chandrasekhar as Prime Minister. I've seen Narasimha Rao ji as Prime Minister. I've seen Deve Gowda ji, I.K. Gujral, then Atal ji, then Dr. Sahib as a Prime Minister. It's a long history, sir. When I came here in your chair, sir, at that time, Venkat Raman was there. And Mr. Venkat Raman ji was there. Then Mananiya Shankar Dayal Sharma ji was there. Then Kishan Kant ji was there. Then Mananiya Bhairav Singh Shekhawat ji was there. Now you are presiding over the chair, sir. Sir, today, the President of India, Pratibha Patil ji, she was my deputy chairperson. She was here, and at that time, I was member of this house. And after that, Najma ji came, and after Najma ji, Rahman Khan ji came, and we worked under them also. Sir, during this period, I tried my best. I tried my best. I was a debater in my college life, and I have done my law graduation from Calcutta University Law College. And I thought that I can, when I was a student, I thought when I will reach parliament, I will convert with my debating skill, I will convert the legislations, I can convert the law. But when I reached here, I found it is not the merit, it is not the logic, it is the number. Whosoever got the number, they can get past everything. So when I reached there, then I thought there is no value of the merit. Value of the number is main. Merit is not required. It is immaterial. Material is only number. So sometimes we have number, sometimes we don't have. We have to go. But when we decide about the legislation, we are deciding about the fate and future of the future generation. We should think about it is not only the number, but it is certainly there should be a vision that we will provide better living condition to our future generation. So those things are required. But unfortunately, our policies, our thinking, our line, our emotional ideology, that is dividing India. There is no national agenda in the country, sir, till today. Nobody can draw a national priority, which 10 things are required first to build a strong nation. We have not yet drawn emotionally all political parties from that corner to this corner, sir. We are divided on manifestos, and we have divided the society on manifestos. We have our ideology. We put that ideology on their mind and brain and with their faith and future. Sir, I don't know how long the people of this country have to wait to get real justice or right of equality, or real justice to live with dignity. I don't know how long it will take. My term is over. I'm going. I have to go back. Everybody has to go back. In Guru Granth Sahib it is written, jo upaje hai, jo upaje hai, wo binas hai. Binas hai. So a time will come, jiski utpatti hui hai, uska naas hona hi hai. उसने समाप्त होना ही है तो हम यानी जाना है कहां जाना है यही अगर सीख ले हम अगर हमने सीख लिया होता कृष्ण और सुदामा को तो शायद कुछ और होता पर हमने सीखा नहीं तो मैं सर
जाते जाते मैं अर्बन डेवलपमेंट मिनिस्टर था, मैं अभी कुछ देर पहले अपने नेता से बात कर रहा था कि मैंने अपनी पत्नी को भेजना है पटना अपना मकान ठीक कराने के लिए, तो उन्होंने पूछा क्या आपका मकान नहीं है। मैंने कहा मैं यहाँ अर्बन डेवलपमेंट मिनिस्टर था, मैंने कोई मकान नहीं बनाया, मेरे पास एक रूम का फ्लैट भी सारी दुनिया में कहीं नहीं है। मेरा पैतृक संपत्ति जो है, पैतृक घर जो मेरा पटने में है, वही घर है, उसी की सफाई कराने के लिए पत्नी को भेजना है। इसलिए हो सकता है कि आपकी पत्नी ने जो एक निमंत्रण दिया है उसमें वो अनुपस्थित रहेंगी। तो कहने लगे कि आपने अपनी लाइफ में किया क्या। मैंने कहा मैंने जो किया वो मेरे साथ है और मेरे साथ जाएगा। मैंने जो कुछ किया है वो मेरे साथ है। मैं कहता हूं कि जब आदमी इंटर करता है उस टाइम लोग टेबल थपथपाते हैं, मैं जब जाऊंगा तब लोग टेबल थपथपाएंगे और आंखों में आंसू लेकर। मैंने अपनी जिंदगी का एक ही मकसद रखा सर, और मैं लड़ता रहा, अपने से बड़ों के साथ लड़ता रहा, अपने से ऊंचों लोगों के साथ लड़ी की, अपने से नीचों के नहीं। क्योंकि गुरु गोविंद सिंह जी ने सिखाया है, ओप्रेस्ड और डिप्रेस्ड, जो डूब रहा हो उसका हाथ पकड़ लो, अपने छाती से लगा लो और उसके लिए लड़के जूझ मरो और उसकी रक्षा करो। ये गुरु गोविंद सिंह जी ने सिखाया और मैं सारी उम्र यही करता रहा। और मेरी जीवन का मकसद रहा कि ए ना खुदा, मुझे किनारों से दूर ही रखना, उधर ले चल जिधर से तूफान उठने वाला है। मैंने कभी कंप्रोमाइज नहीं किया और आगे भी नहीं करूंगा। लोग, मैं भाग्यवान हूं सर कि लोग 60 साल की उम्र में राज्यसभा का सांसद बन के आते हैं, मैं 61 साल का हूं, मैं 4 टर्में पूरी करके जा रहा हूं और सम्मान से जा रहा हूं। और मेरे दिल में तमन्ना है कि जो आए वो भी देश के लिए कुछ करके जाएं, कि फखर से सिर ऊंचा करके जाएं कि हम कुछ करके आए हैं। मैं इतने साल रहकर परिवर्तन तो नहीं कर सका, आने वाले लोग कुछ परिवर्तन करेंगे तो शायद उन जनता की आंखों में जहां आशा भरी हुई है कि देश के स्वतंत्रता सेनानियों ने भारत को आज़ाद कराते वक्त जो सपने देखे थे वो सपने कब साकार होंगे, उनके साकार कर दें। तो महोदय, मैं जाते जाते धन्यवाद ज्ञापन करना चाहता हूँ। सबसे पहले हमारे ये चैम्बर अटेंडेंट जो खड़े रहते हैं, हमारे एक इशारे पर दौड़ कर आते हैं, मैं उनका धन्यवाद ज्ञापन करता हूँ। मैं धन्यवाद ज्ञापन करता हूँ ये टेबल ऑफिस जो हमारी हर ऊंची नीची आवाज़ को सुनता है। हम धन्यवाद ज्ञापन करते हैं हमारे इंटरप्रेटर्स को जो हमारी भावनाओं को, हमारी आवाज़ को, हमारी भाषा को परिवर्तित करके दूसरी भाषाओं में बताने की कोशिश करते हैं। मैं धन्यवाद करता हूँ इस प्रेस दीर्घा में मूक दर्शकों को जो हमारी बात सुनते हैं, वहाँ रिएक्ट नहीं करते, अपनी लेखनी के माध्यम से रिएक्ट करके बताते हैं क्या सही था और क्या गलत था। मैं धन्यवाद करता हूँ इस टीवी के कैमरों को कि जिन्होंने आज इसकी प्रोसीडिंग दिखाकर बताया या दिखाते रहे कि क्या सही है और क्या गलत है, अंदर क्या हो रहा है, जो जनता यहाँ नहीं आ सकती वो भी देख सके कि अंदर क्या हो रहा है, अलूवालिया किसके हाथ से कागज छीन रहा है। मैं धन्यवाद करता हूँ पार्लियामेंट की लाइब्रेरी को जिन्होंने, जब इंटरनेट नहीं था, जब मैंने जैसी इंफॉर्मेशन मांगी उन्होंने दिया, क्योंकि मैंने अपनी ज़िंदगी का एक मकसद बनाया था कि इंफॉर्मेशन इज़ पावर। अगर आपके इंफॉर्मेशन है देन यू आर द मोस्ट पावरफुल पर्सन, अगर नहीं है तो आप यू आर द वीकेस्ट पर्सन। सर, मैं उनका धन्यवाद करता हूँ। मैं धन्यवाद करता हूँ सेक्रेटरी जनरल का, मैंने सेक्रेटरी जनरल भी बहुत सारे यहाँ देखे, उनका भी सहयोग मिलता रहा। मैं धन्यवाद करता हूँ अपने साथियों का जिन्होंने भरपूर प्रेम दिया है मेरे को, भरपूर प्यार दिया है, शुभेच्छाएँ दी हैं, प्रार्थनाएँ दी हैं मेरे लिए। उस कोने से लेकर इस कोने तक हर आदमी ने मेरे लिए जो कुछ किया है मैं उसके लिए प्रति कृतज्ञ रहूँगा। मैं ही नहीं, मेरी 14 पुस्तें कृतज्ञ रहेंगी। और मैं उम्मीद करता हूँ कि हो सकता है कहाँ, किस रास्ते में, किस दौर में आपसे फिर मुलाकात होगी, ये नहीं बता सकता। अपना एक लास्ट बशीर बद्र का एक शेर है, वो बताकर मैं अपनी बात समाप्त करूँगा। महोदय, उजाले अपनी यादों के हमारे साथ रहने दो, ना जाने किस गली में
जिंदगी की शाम हो जाए। धन्यवाद। वंदे मातरम।